She is manipulating you. Manipulation successful. Yeah, 5 points. Good. Yay. Let's go. Oh, मैं तो भी कुछ और ही सोच रही थी. मैंने शायद फर्स्ट नेम से लिखा गलत, लास्ट नेम गलत लिखा है. What? And the answer is Welcome Brainies to this exciting quiz game show called Sticks and Ladders where you have to earn, invest and avoid your loss. Okay, I'll quickly explain the rules for everybody who's new. So every question is the ladder of 3 clues which will be revealed one at a time. If you answer in clue 1, you get 15 points. If you answer in clue 2, you get 10 points. If you answer in clue 3, then you get 5 points. You both can commit your answer by writing on this paper at any clue, after any clue, and once you commit, you cannot take it back. Okay. Cool? If you skip the question, then you will get 0 points. Okay. But if you give the wrong answer, then you will get -10. Aha. और अब मुझे दिखना बंद हो गया इससे तो मैं ये निकाल रही हूँ. But you know, you've come to stakes and ladders. And whoever reaches 100 points first wins this game. Aha. That is the game. बस 100 पे पहुँचना है, just like snakes and ladders. Okay. Mohit, Swati, ready? Okay, yes. Very ready. First category is here. Category is music. चलो. Okay. Let's and play. Let's start. Clue 1. This Indian artist is in a neck and neck competition with Taylor Swift for the position of the most followed artist on Spotify globally. They just keep swapping their first and second ranks. Itni neck to neck tak karte. Wow. This is for 15 points. Anybody wants to comment? I have a name, but most followed artist on Spotify. Oh god, I have a name, but I would want ki main clue 2. I'm sure it's not Lord Himesh Reshammiya. Okay, clue 2? Clue 2. They're not committing. So, we'll go for clue 2. 10 points. He began his career in 2005 when he participated in the reality show Fame Gurukul. He made his Hindi cinema debut in 2011 with a song for the film Murder 2. Yehi naam tha mere paas pehle se. But I was a little afraid to commit. Mohit has committed his answer for 10 points. Sweat. मैं तो भी कुछ और ही सोच रही थी. What do you think of the artist who is most streamed? I mean, popular मैं सोच रही थी अभी. I will not say anything. 2005 when participating in reality show Fame Gurukul. Gulabi aankhein. क्या कह रहे तू? ये नहीं है उसमें. Oh. वो पूरा गाना कोई स्वैट रिवाइज करते हुए इज कमिटिंग आई थिंक पर 10 पॉइंट्स नहीं तो माइनस हो जाएगा 10 पॉइंट्स स्वैट एंड मोहित हैव कमिटेड देयर आंसर फॉर 10 पॉइंट्स लेट्स सी द थर्ड क्लू एनीवे सम ऑफ हिज पॉपुलर सॉन्ग्स इंक्लूड तुम ही हो छन्ना मेरेया राबता आयात तुम क्या मिले केसरिया एटसेट्रा एंड नाउ लेट्स सी व्हाट दे हैव रिटन मैं तो एक बिफोर रिटन मैं तो वीडियो दिखाता हूँ लोगों को ना कि जस्ट सी 2005 में कैसे गाना गा रहा था ये और नाउ लुक एट हिम ही वाज क्राइंग आल्सो तब एक कूल वीडियो आता है तो बहुत कूल वीडियोस हैं उसके पुराने वीडियोस ओके गाइस मोहित हैज रिटन अरिजीत सिंह एंड स्वैट हैज आल्सो रिटन अरिजीत सिंह स्वैट यार दोनों सही दोनों गलत यस इधर इट्स अ प्लस 10 और माइनस 10 फॉर बोथ देम एंड द आंसर इज अरिजीत सिंह वाओ एंड इतनी लाइक ये मेरे स्क्रीन शॉट है ऑफ द डे आई मेड दिस क्विज सो बोनो 118.1 मिलियन पे ही है एंड दिस जस्ट कीप्स चेंजिंग दे आर द मोस्ट सब्सक्राइबर जाके फॉलो कर दूं आगे हो जाएंगे हमारा भाई लव बलजीत सिंह I also love Swift. Arijit Singh has blessed this quiz. Yeah, I mean, दोनों ठीक हैं. Arijit Singh के साथ कोई गाना बनाना चाहिए ना, like a anthem for imagine. curiosity, a curiosity imagine. anthem. ओके चलो बिफोर वी टॉक अबाउट आवर ड्रीम्स लेट्स जमीन पे आ जाते हैं दोनों को 10 पॉइंट्स ये ओके गाइस ओके नाउ सिंस बोथ ऑफ यू हैव पॉजिटिव पॉइंट्स थोड़े से सो यू कैन आल्सो डू स्टेकिंग द स्टेक्स पार्ट ऑफ दिस गेम व्हिच इज व्हेन आई रिवील द कैटेगरी ऑफ द क्वेश्चन यू कैन चूज टू स्टेक सम पॉइंट्स ओके फ्रॉम द पॉइंट्स यू हैव इन मल्टीपल्स ऑफ 5 ठीक है इट्स बेसिस ऑफ आपको कितना कॉन्फिडेंस है दैट दिस कैटेगरी यू नो इफ यू गिव द राइट आंसर इन द फर्स्ट टू क्लूज देन यू गेट प्लस 15 plus your stake marks if you answer in clue 2 plus 10 plus stake marks and clue 3 pe you'll just get 5 marks nothing about your stake points wahan pe kuch nahi hoga but ye to reward hua the risk is if you give the wrong answer abhi tak you were just going to get minus 10 but if you stake and give the wrong answer you will get minus 10 and minus your stake points as well and if you skip it pehle you were getting 0 if you skip it but now there'll be a minus of your stake points
तो अगर हमने सही आंसर नहीं दिया तो वी लूज टेक पॉइंट्स है ना, वो वापस नहीं आने वाला, ठीक है समझ गए। तो सही आंसर भी हमें पहले दो क्लू में देना है टू गेट आवर स्टेक पॉइंट्स बैक। यस गॉट इट। ओके गाइस, सो नाउ यू कैन स्टेक एंड आई एम रिवीलिंग द नेक्स्ट कैटेगरी। ओके द नेक्स्ट कैटेगरी इज इंडियन सिटी। हाउ कॉन्फिडेंट आर यू? डू यू वांट टू स्टेक सम पॉइंट्स? यू हैव 10 10 इंडियन सिटी। आई थिंक आई कैन स्टेक 5 पॉइंट्स। दिस इंडियन कैपिटल सिटी नेम वॉज चेंज्ड इन 1996 बिकॉज द ओल्डर नेम वॉज गिवन बाय द ब्रिटिश। द करंट नेम कम्स फ्रॉम द नेम ऑफ द रूलर फ्रॉम होम द ब्रिटिश अक्वायर्ड दिस टाउन इन 1639। कोई इंडियन कैपिटल सिटी नेम चेंज्ड 1996 में बिकॉज़ द ओल्डर नेम वाज गिवन बाय द ब्रिटिश, ठीक है। द करंट नेम मतलब जो अब हो चुका है ना फाइनल नाम, कम्स फ्रॉम द नेम ऑफ द रूलर फ्रॉम होम द ब्रिटिश अक्वायर्ड, तो ब्रिटिशर्स ने जिससे लिया था हमने वापस उनका उसको नाम दे दिया है। अच्छा बाय द ब्रिटिश नाम दिया था, द ओल्डर नेम वाज बेस्ड ऑन सम ब्रिटिशर। अच्छा उन्होंने बस दे दिया था लार्जेस्ट सिटीज ऑफ इंडिया। इट ऑल्सो हैज one of the first malls of the country, Spencer Plaza in Mount Road or Anna Salai. नया नाम लिखना पुराना नाम लिखना? नया नाम। Confidence है? नहीं। दोनों नाम बताओगे teacher? Double marks देगा। अगर सही बात बता दो तो ठीक है, इसलिए सही नाम जैसा लग रहा है। I'll give मतलब ऐसा होगा नहीं कि। Okay, 5 points take and 10 points पे answer दिया है। Sweat. कुछ आ ही नहीं पा रहा दिमाग में। सो लेट्स गो टू क्लू 3। क्लू 3 फॉर 5 पॉइंट्स, हियर यू गो। अ फिल्म बाय रोहित शेट्टी हैज इट्स नेम इन द टाइटल। ओह आई हैव नॉट सीन व्हाट मोहित हैज रिटन बट एक सेकंड। ओह नो स्वैट इज स्क्रिबलिंग बट वेरी अनकॉन्फिडेंटली, नॉट ओनली थिंकिंग अबाउट रोहित शेट्टी की मूवी। Yeah, Kruzika Padukone has given her answer for 5 points. Let's see what Mohit has written first. Okay, Mohit has written Madras or Chennai. Swat has written Chennai. Chennai. And the answer is Chennai. Chennai Express. पीछे एक इंग्लिश में भी बोलती get on the train baby. You. This is Chennai. ओ क्या बंदे का नाम ऐसा था? चन्ना अन्ना ऐसे कुछ था। अच्छा को नंबर सा नाम है। अच्छा okay. I will quickly give a shout out to Garima who is a regular commenter, very loyal viewer. I think she's watched all our videos. And we also take her help in between for questions. So this I know Garima is from Chennai. So I just confirmed each line of this question because I know a lot of you are from Chennai. So I did not want to offend anybody. I asked if Spencer Plaza है क्या famous जगह की? Is it only for ऐसा नहीं होता कि आप net पे पढ़ के आपको तो लगता है। She told me it's all pretty famous. Thank you, Garima. And thank you to a lot of people from Chennai who watched this. This question was specially for you. Okay, so Mohit, you answered in the second clue. So you get 10 points. You also stake 5 points. You get plus 15. Swat, you answered at 5 points. So you get plus 5. Final score right now is 15 and 25. Oh my God. Okay. Okay guys, now you both have more points to stake. So let's go for question 3. And the category is sportsperson. Guys, remember no my sports knowledge also. We are all on the same boat. No, you Olympics. It is a very... No. तुझे वो sports पता है जो मुझे ये भी नहीं पता, वो sports भी हैं। Sports person तो बहुत दूर की बात है। Fencing. हाँ. नहीं नहीं नहीं. My friends guys, come on, चलो. तुम्हें सोच के रखा है question कुछ. Sweat. एक तो अब नहीं दे पाया आंसर तो और बेइज्जती होगी कि इतना इसने प्रेशर डाल दिया है। हां बोल स्वैट। Here's the thing, I am really excited for this question. Oh my god. I have इतना कंट्रोल्ड शेयरिंग दिस ट्रिविया विद मोहित, मतलब मुझे बहुत
यमी लग रहा था कुछ. अगर हम नहीं दे पाए तो तू गई. मुझे माइनस फाइव से ही स्टार्ट करवाएंगे. ठीक है, ओके, हियर वी गो. ऑन 21st August 2024, एक्स ओपन देयर यूट्यूब चैनल. इट बिकेम द फास्टेस्ट चैनल एवर टू हिट 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स इन जस्ट 90 मिनट्स. इन 24 आवर्स इट हिट 10 मिलियन एज वेल. व्हाइल आई एम शूटिंग दिस आई थिंक इट इज एट 21-22 मिलियन ऑलरेडी. कमिटिंग माय आंसर. व्हाट द हेल. मैं लास्ट दो दिन पहले की बात है, ये दो दिन से सिर्फ यही पढ़ रहा हूँ मैं. मैं भी पढ़ रही हूँ, मैं इसको नहीं बता रही हूँ कुछ. आई रियली वांटेड टू शेयर विद यू. ये कल ही हुआ है, मतलब इट्स प्रीटी रीसेंट. कल मैंने ट्विटर पे सिर्फ यही था, कुछ देखा ही नहीं. फोन ही नहीं यूज किया मैंने. ओह नो. आई बट यू हैव टाइम, चांस टू गेस. ठीक है, नेक्स्ट पे जाएं. ओके, क्लू 2 फॉर आई थिंक उसको गोल्ड प्ले बटन नहीं मिल गया. हां हां, दैट आई विल कम टू दैट. ऑडियंस को तो अभी शायद न्यूज पे बहुत चल रहा होगा, सो दे थिंक दिस इज रियली, बट लेट्स गो. दे आर अ पोर्चुगीज स्पोर्ट्स पर्सन वाइडली रिगार्डेड एज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट प्लेयर्स ऑफ देयर स्पोर्ट. सिंस यू हैव स्टेक 5 पॉइंट्स. मैंने शायद फर्स्ट नेम से लिखा गलत, लास्ट नेम गलत लिखा है. व्हाट, इट्स लाइक यू रोट निपुण द्विवेदी. ओ यार, अब मैं किसको पिक करूँ दो में से, किसने खोला होगा. ओ एंड यू स्टेक 5 पॉइंट्स. या यू कैन, यू विल हैव टू आंसर. होएगा ना, अब बताना अगर फर्स्ट नेम सही हुआ लास्ट नेम गलत हुआ तो. आई विल लुक इनटू इट. इफ इट इज एकदम ही स्वाति द्विवेदी देन तो नो, बट इट इज लाइक, देखिए मैंने क्या बोला. इफ इट इज स्वाति द्विवेदी, नहीं इफ इट इज स्वाति जैन. ओ गॉड, तो किस्मत की बात है. If you give incorrect answer, तो minus 5 और minus 10 दोनों हो जाएगा, तो minus 15 हो जाएगा. Minus 15 हो जाएंगे गलत आंसर दिया. And sweat, your score is also 15. आधा सही है आधा गलत दिया था. क्योंकि ना मैंने यूजर नेम पढ़ा उनका और यूजर नेम इज द फर्स्ट नेम, तो वो स्पेलिंग भी सही है मेरे उसकी, तो लास्ट नेम शायद मैंने गलत. I don't think you can do last name गलत है. चल sweat. For 10 points and 5 points committed. Clue 3. They are also the most followed person on Instagram with 636 million followers and the second followed page after Instagram itself. And the answer is, क्योंकि दोनों ने high five दे ही दिया है. Answer is Ronaldo. सही तो लिखा है वो इतने. सही है. हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है. एक रोनाल्डिनो भी कोई प्लेयर है ना शायद. इतना तो हमें पता ही नहीं मोहित. ठीक है ठीक है. दिस इज रोनाल्डो एंड सो माय हंच इज, ओके, आई एम नॉट, आई डोंट नो किसी ने इतना कवर करा, बट माय हंच इज दिस वाज अप इन अ पार्टनरशिप विद यूट्यूब. क्योंकि यूट्यूबर इसकी मिलके कोलैबोरेशन में रील डाली है, वेरी सेइंग सब्सक्राइब टू माय चैनल. एंड देन Here's the thing guys, हमें भी बटन मिल रखा है and we know how long it takes for the button to come. इसके 90 minutes में हुए subscriber, कुछ घंटों में बटन आ गया and he's put a very cute video about it. So I'm sure YouTube also knew कि he's so famous कि हो जाएगा. And अब तो by the time this happened, he's already reached for diamond button as well. Wow. क्या है, हम 600 के celebrate कर रहे हैं यार. I know why we are not hitting the million subscribers. Because we are not doing it right. Okay. हम okay. बोल रहे हैं लोगों को सब्सक्राइब करो. नहीं देखो भाई साहब क्या बोलते हैं, सब्सक्राइब करो. हाँ, लुक एट द डिटेल्स, सब्सक्राइब करो प्लीज. मैं तुम्हें वीडियो दिखाऊंगी इसके बाद ना, वो जो बेबीज के साथ, बेबीज के साथ भी, एंड द वे ही सेइंग दिस. मोहित 15th, यू गेट प्लस 15 फॉर आंसरिंग इन क्लू 1. यू स्टेक 5 पॉइंट्स, सो यू गेट अ प्लस 20. यस, यू आर नाउ एट 45. स्वैग, यू आंसर्ड इन द सेकंड क्लू एंड यू स्टेक 5 पॉइंट्स, यू गेट प्लस 15, यू आर एट 30. ये नाइस. देखा देखा, वर्थ इट था ना स्पोर्ट्स पर्सन ने कहा. हां गुड, थैंक्स थैंक्स, वेलकम. ओके, नाउ इट्स टर्न फॉर ऑडियंस क्वेश्चंस. सो दिस क्वेश्चन इज, वी आर टॉकिंग अबाउट YouTube चैनल, दिस क्वेश्चन इज अबाउट अ YouTube चैनल. ओके, क्लू 1. This YouTube channel has 4.87 million subscribers, but it only has one video. One video? हम इधर 350 बना के बैठे हैं.
That video, Clue 2, that video was uploaded 19 years ago in 2005 and has over 1 crore comments and 330 million views. It is a historic video. Okay? Just be clue pe answer kar, you can write clue 2 or plus 10 and this. And clue 3, the description of this video reads, at 0 seconds, intro, at 5 seconds, the cool thing, at 17 seconds, end. It was just a 17 second long video. Occasionally, the description of this video keeps changing, linking it to other videos, or whenever this person is not happy with changes in something, he writes it in his description. So, which YouTube channel? You can tell me the channel, the person name, what is it about, kuch bhi. And that tells me, that reminds me, ki we also keep adding some codes in our description, which some secret society members know. So, check this video's description. It is damn fun, and comment that code. Okay. Okay, back to you guys. And here is your next category. Category is mountain. Mountain. No chance. Yeah, they already hate me ever since I've put Andy's mountain. So let's see. No staking. Phir naam aayenge, naam naam bol ho jayenge. Okay. Theek hai? Let's keep it straight and simple, yes. Yeah. Okay, nobody is taking any points. Clue one is here. X is an active stratovolcano located near the Pacific Ocean on the island of Honshu, known for its graceful conical form. Thank God, sir. I know. Oh. He's saying thank God, mention and then you write it. एकदम आया. अभी मैं stay. अभी दूंगा नहीं लेकिन. अच्छा. I'll not give. Clue two. हाँ. Clue two. It is this country's highest peak and a major tourist attraction. It gets about 2 to 3 lakh climbers annually. See, some things are here to trick your brain also. अरे यार, minus 10 हो गया ना, गलत दूंगा तो stick तो किया मैंने. हाँ, you are 45. हाँ, ठीक है ना, plus 10 है minus 10 चल ठीक है. Set? देख मैं sure तो नहीं हूँ, तो minus 10 हो इस अच्छा मैं clue 3 लेके कर लेती हूँ. Wise. Investing wisely. Fifth, 4 plus 5, clue 3 is X Film is a popular brand we associate with photography related products. Mohit aisa expression de raha, I don't know what he's written. Let's see. Oh, main samjha nahi, I'm film matlab wo movie samjha de pehle. Oh, nahi brand. 4, 5 points. So I have an answer for 5 and for 10. And let's see what they have written. Spelling idhar udhar ho to maaf kar dena please. कैसे हो सकती है स्पेलिंग इधर देख है तो इधर उधर आई एम थिंकिंग बिकॉज़ ओ अगर तूने बस बिकॉज़ वो स्पेलिंग से उसका मतलब कुछ और हो गया ओ तो दूसरी कंट्री हो गई आई विल स्टिल गिव इट टू इट इज वेरी क्लोज ओके मोहित हैज रिटन माउंट फुजी सैड हैज रिटन माउंट फिजी आई थिंक फिजी इज इन फिलीपींस हां वो फिजी था ओह आई थॉट कि बस स्पेलिंग गलत लिखी है मुझे पता नहीं था कि फिलीपींस में है आई विल बिकॉज़ ही स्टेट 5 पॉइंट आई विल स्टिल गिव इट टू बिकॉज़ आई नो यू वर थिंकिंग द राइट थिंग हां मतलब मैं यही सोच रहा हूं दिस इज माउंट फुजी एंड दैट क्लाइंबिंग थिंग वाज एग्जैक्टली देयर टू कंफ्यूज यू बट यस पीपल डू क्लाइंब क्योंकि बहुत सीक्रेट माउंटेन माना जाता है वाह और वोल्केनो भी है ये यस व्हिच इरप्टेड लास्ट टाइम इन 1700s सो अब एक्टिव नहीं है एक्टिव मतलब अभी भी एक्टिव कैटेगरी माना जा रहा है अब तो बर्फ पड़ी है उस पे हां नॉट रियली वैसे कुछ होगा नहीं एनीवे मोहित गुस्सा होता था है क्या हुआ मोहित मैं ज़ोन्ड आउट हूं क्या या कुछ और हो रहा है हेलुसिनेशन हो रहा है सेट पे से अचानक से मुझे गुस्सा हां लगे से आपके सर से आग निकलती है लेकिन आप एकदम ठंडा चंपी करके बैठे हो डीप ओके पता नहीं Mohit, you get plus 10 points. Woo! You are now at 55. Yes. Seth, you get plus 5 points. You are now at 35. Good job, champ. Good going. And yeah, बड़े आंसर कैटेगरी ले आप. All in जाऊँ मैं. चलो. Bollywood आ जाएगी तो. Let's see. All in चला जाएगा. Yeah. All in. 35 के 35. All in. Let's see what's coming. Bollywood ना हो भगवान. Let's see what's coming. Please no Bollywood. Movie. Oh no. मुझे याद भी नहीं था. देख मूवी है तो स्पेसिफाई नहीं किया तूने बॉलीवुड की हॉलीवुड इसीलिए मैं प्लस 15 पॉइंट्स स्टिक करती हूँ 15 यस ओ एंड मोहित 55 पे है तू अरे रुक जा देखा अगर 35 क्या 15 मैं 10 तो कर ही सकता हूँ 10 क्योंकि टाइमर नहीं है हाँ 10 ओके
ऐसा कुछ क्लू देते, मैं डिड्यूस कर जाऊं इसमें से कुछ, प्लीज। आई थिंक यू बोथ कैन डू दिस। ठीक है ठीक है, प्लस 10 है मेरा। अब तो फिर स्टिक नहीं, अब बात खत्म। हां चलो स्वैग। हां मोहित रेडी, हियर इज योर क्लू 1। दिस 2008 इंडियन हिंदी लैंग्वेज रोमांटिक कॉमेडी फिल्म रिटन एंड डायरेक्टेड बाय अब्बास तैयारवाला इज वन ऑफ द मोस्ट लव्ड मूवीज ऑफ आवर जनरेशन, लाइक आवर जनरेशन। एक हीरो हीरोइन तो बता इनमें। ये तो डायरेक्टर का ना। For 15 points, you should get 15 only if you know the directors. अच्छा जी, लक्ष्य कैसे निकाले थे तूने? कोई बात नहीं गाइस, चलो खेलो। 2008 में क्या था? 2008 में कहाँ था मैं? स्कूल में था। ओह, रोमांटिक कॉमेडी फिल्म रिटन एंड डायरेक्टेड बाय अब्बास तैयारवाला। विजी का पादुकोण बिल्कुल नहीं आ रहा यार ये, क्योंकि डायरेक्टर ही नहीं पता मुझे। ये नाम मेरे को सुना सुना लग रहा है, और उन्हीं दिनों का नाम सुना सुना लग रहा है कि उसके बाद ज्यादा पिक्चरें शायद बनाई नहीं इन्होंने। कोई आएगा नेक्स्ट क्लू में? मेबी एक, मेरे पास एक नाम है पर मैं लिखना नहीं चाह रहा अभी। चल लिख देता हूं, कमेंट नहीं करूंगा, मैं भूल जाऊंगा नाम ही। रोमांटिक कॉमेडी फिल्म लव्ड बाय आर्टिफिशियल रोमांटिक कॉमेडी। नहीं ये तो नहीं है ना, इसको डायरेक्टर कोई और है, काट दिया मैंने पहले। चल नेक्स्ट क्लू। क्लू 2, क्लू 2, क्लू 2, आई थिंक यू कैन गेट दिस वन। ओके हियर यू गो। इट इज प्रोड्यूस्ड बाय मंसूर खान एंड आमिर खान एंड मार्क द डेब्यू ऑफ प्रतीक बब्बर। खुशी का पादुकोण फॉर यू ऑल मिस्टर। ओके सारे नाम नाम ही आ गए, रुक जाओ। प्रतीक बब्बर कौन है? ओ हाँ, प्रतीक बब्बर राज बब्बर का बेटा। मुझे मूवी के शॉर्ट्स याद आ गए पर नाम क्या पता है। गलत स्टिक कर दिया ना। ये पुरानी मूवी है। गाइस वी आर रियली ओल्ड स्वैट। ओडी टीनी नानी टीनी। नहीं ये गाना उसका नहीं है, पर वो भी ऐसे डांस कर करके गा रहा है उसका मूवी में गाना। नहीं नहीं वो तेरे लिए नहीं गा रही है, तूने किया तो मैं गा रही। वो कंटिन्यू कर रही है तू हमसे वो नहीं। गाना कौन सा गा रहा है ये वाला? दोबारा गाना एक बारी। अब तो नहीं गाऊंगी। एक बारी प्लीज, एक बारी। नॉट हैपनिंग। शी माइट बी मैनिपुलेटिंग यू। मुझे ना याद है, पता है उस टाइम पे प्रतीक बब्बर की डेब्यू मूवी। या वही है ना, नाम नहीं। शी इज मैनिपुलेटिंग यू। ढूंढ रहा है ना कुछ? इमरान खान। What was the debut of? We don't know which movie you've seen. इतना time लग रहा है लिखने में तो आए हो। For 5 points, I have Mohit's answer. For 10 points, I have Swat's answer. मैं दोनों के एक साथ खोलती हूँ, I think. You have, how much you've staked? 10 points. 10 points. And the answer is, Jalitu ya Jalina! Jalitu! Ya Jalina! Swat! You staked 15 points, you answered at 10 points wala clue, so you get plus 25, you are now at 60. Yay! Whoa, Swat! Quizzi ka padukon! And Mohit, you staked 10 points. Which I lost. Which you will lose because first two clues mein answer nahi diya, so minus 10. But you also answered in clue 3, so plus 5. So I lose abhi, minus 5. Yeah, you will just lose 5. So you are at 50. 50. Woo! Tables turned in the movie round. Aapko, 50 and 60. Aapko de dena koi technology scientist, business. Manifest. Kuch aisa de dena ab ek. Now, let's move on to the next category. 60 and 50. Hmm. Next category is condiment. तो
I'll just take 5 points. Guys, remember they have to reach 100, huh? You have to reach 100. So 60 and 50, how much? 5? 5 points. This flavoring agent is recognized for its saltiness and pronounced umami taste. पंद्रह पॉइंट चाहिए गाइस तो अभी इतना ही बहुत कम है हाँ सॉल्टी है और उमामी टेस्ट हाँ थोड़ा सा और हिंट देना इससे सब कुछ गैस कर पाए हम लाइक मेनी थिंग्स कैन बी सॉल्टी एंड उमामी नो जस्टिस फॉर मोमो एंड स्वैट हाँ गोवन शुड बी सेल्फ सफिशिएंट एज एटलीस्ट इट विल बी मतलब इट विल बी क्या There are many salty things. Don't kill me guys, huh? Ho gaya abhi question. But I still think if you see the answer, it is... Kya ha? It will make sense. Tereko zyada clues nahi bane honge, to tune aadhe aadhe clue baat diya. Nahi, aisa nahi hai. I really thought ki zyada kuch soojhega nahi isse. Matlab zyada options nahi soojhenge. Of... Or maybe sooj jayenge, I don't know, I'm sorry. If you are annoyed by this, please. So kya, ek second was. 5 points take then. मैं कर रहा हूँ मुझे एक ही चीज़ पता है जो saltiness और umami का असर देता है. So want to see this now. Okay, so I clue two. It became prominent in Chinese Buddhist cuisine because unlike meat sauces, this strong flavoring agent could be used to enhance a vegetarian diet. I don't know what he's written. I really want to see it. Oh no, मुझे तो नहीं समझ में आ रहा. हाँ, clues ऐसे. क्लूज को भी क्लू चाहिए ना पूरी नहीं नहीं ठीक है क्या पता 5 पता चल जाए ओ बस टेक करा है टेक करा है इसने ये तो मेरा प्रेशर था मैंने तो फटाफट निपटा दिया भाई वो है ना आंसर पता होना पता हो फटाफट से दे डंडे में आंसर करके मैंने पकड़ो आंसर शीट में जा रहा हूं स्ट्रेस खत्म टू अर्ली टू कमिट स्वैट सम मैथ फॉर यू इफ यू आंसर एक सेकंड मेरे को तो हिंट नहीं मिली ऐसे नहीं मैथ इफ शी गिव्स द राइट आंसर इन क्लू 3 So you'll get zero. Lose, no, no profit, no loss. You will lose your 5 points you stake. But you also get your 5 points. Hmm. Oh. So hmm. clue 3? Yeah. Clue 3? Main toh de chuka hoon. It was traditionally made from the fermented paste of soybeans. Oops. Oh no, now I'm scared if the question was bad. Oh no. Soybeans fermented. क्या कर रहे हो दोबारा आंसर लिख रहे हो अगले के लिए रेडी हो रहा हूँ मैं बिकॉज़ आई नीड टू आंसर टू मेनी क्वेश्चंस ना यू आंसर्ड एट 15 राइट या आई डोंट नो नो यू डोंट वांट टू अटेम्प्ट यू कैन टेक एन अटेम्प्ट जीरो ही हो जाएगा अगर सही माइनस टेन हो जाएगा माइनस और माइनस टेक माइनस 15 मैनिपुलेटर स्किप ओके सो आई हैव स्किप्ड लेट्स सी व्हाट मोहित हैज रिटन ही हैज रिटन soy sauce and the answer is soy sauce to acting kya kar raha tha hain oho thoda sa acting kar raha tha last wale mein oops kya kar raha hai dobara answer likh rahe ho agle ke liye ready ho raha hu na oh soy sauce it is soy sauce and that's I thought last wala to give away ki paste of soya beans par dekh mai ko bas ye bata tha agar kuch aur nikalta hai na nippu मैं गुस्सा हो जाता मैं वॉल्फ माउंट फूजी बन जाता अभी आई टू जस्ट हेल्प यू अ लिटिल बट मे बी फर्स्ट वाला क्लू थोड़ा सा हो सकता है पर आई कुड नॉट थिंक ऑफ अ लॉट ऑफ फ्लेवरिंग एजेंट सॉल्टी हो बट सेकंड क्लू में मैं गिव अवे कर रही थी कि इट इज चाइनीज बुद्धिस्ट इज रिटन सो दैट यू गो इन द चाइनीज डायरेक्शन एंड सॉस मीट सॉस भी इसलिए कहता है कहीं से तुम सॉस पे आओ नहीं नहीं सॉल्टीनेस और उमामी के लिए तो सोया सॉस इज द टॉप कैंडिडेट तो स्वैट आई कुड नॉट थिंक ऑफ नो वरीज मैं स्पाइसेस पे जा रही थी मैं सॉस पे जा नहीं पा रही थी बैठा तुझे याद है एक क्विज के अंदर मैंने भी कॉन्डिमेंट पूछा था और उसका आंसर क्या निकला था केचप सॉस या स्वैट सो यू गेट -5 -5 यू आर नाउ एट 55 मोहित यू आंसर्ड एट 15 यू हैड स्टेक्ड 5 यू गेट +20 70 क्योंकि इसका रिएक्शन देख के लाइक नहीं सोच पाऊंगी मैं तो मैंने गिव अप ही कर लिया कि नहीं
डोंट मैनिपुलेट हर ओके ये क्या मैनिपुलेशन था एक सेकंड ये तो फालतू का इल्जाम लग गया बोल दिया कि ओ नहीं ये तो नहीं तो मैंने और जब तू पिछले गाने में गाना गा रहा था कोई हैं वो सोच के मैंने गिव अप कर दिया गाना मैंने सुना ही नहीं अभी नलिफाई हो गया तुम्हारा बाय द वे सैड हैव यू एवर दिस स्मेल्ड सोया सॉस बहुत पंजेंट स्मेल होती है डिस्गस्टिंग बट टेस्ट इतना अच्छा आता है ना बस स्मेल गॉर्डन रैम्सी की वीडियो देख देख के वो बोलता है कि अगर आप सोया सॉस डाल रहे हो तो नमक होल्ड करके डालो नमक मत डालो नमक कम डालो क्योंकि सोय सॉस इज सो सॉल्टी सो सॉल्टी ओके ओके सो 55-70 बहुत ज्यादा फार नहीं है स्वैट जैसे चेंज होता जा रहा है बार-बार या विद एवरी क्वेश्चन ओके गाइस टेबल्स आर टर्निंग हर क्वेश्चन पे बट लेट्स सी हाउ द टेबल्स द टर्न्स द टेबल्स इन द नेक्स्ट क्वेश्चन एंड द बॉयज कैटेगरी द इज द फरान अख्तर स्पोर्ट्स द पर्सन अरे स्पोर्ट्स द पर्सन वंस अगेन द कैटेगरी रिपीट्स ऐसा कैसे हो सकता है डू नॉट फॉरगेट यू आंसर्ड द फर्स्ट स्पोर्ट्स पर्सन क्वेश्चन गाइस बट वी थॉट वी आर डन विद स्पोर्ट्स नाउ आई वाज सो हैप्पी पीपल वेट फॉर स्पोर्ट्स है ना लाइक इफ द कैटेगरी वर हिस्ट्री आई वुड हैव अंडरस्टैंड बिकॉज़ हिस्ट्री रिपीट्स यू वुड हैव अंडरस्टैंड आई वुड हैव अंडरस्टूड माय इंग्लिश इज वीक आई वुड हैव अंडरस्टूड बिकॉज़ हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ ओह बट स्पोर्ट्स पर्सन गुड जोक फाइनली थर्ड अटेम्प्ट में इसका जो काम समझे और हंसे चल नेवर गिव अप रोनाल्डो में करा था एंड यू बोथ आंसर कॉन्डिमेंट में आई वाज नॉट मतलब मैं नहीं अच्छा रुक मुझे थोड़ा सा मैच लगाने दे कर कर स्वैट यू कैन टेक अ लीड अगेंस्ट हिम आई नो यू कैन डू दिस चल आई विल स्टेक 10 पॉइंट्स क्या ही करें अब जितना है तो कुछ करना ही पड़ेगा बाकी अब इसने कर दिया था क्यों अब तूने कर दिया तो करना पड़ेगा मेरे को 10 मेरे भी अरे वाह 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 स्टॉप कॉपिंग मी इफ दे बोथ गिव रॉन्ग आंसर आई एम स्टार्टिंग द नेक्स्ट गेम एट -10 है ना या अगेन ओके गाइस हियर इज योर फर्स्ट क्लू पूरे पूरे दियो प्लीज हां चेक कर ले टेक योर टाइम अपडेट योर क्लूज नहीं यार सो एक था हां ठीक है चल नेक्स्ट इसमें है क्लूज X was born on February 18, 2002 in Jhajjar, Haryana. They took to sports like tennis, skating and boxing in school and then impulsively decided to try their hand at shooting at the age of 14. They here means I've just hidden the gender. So, koi they, koi group nahi hai, I'm just talking about one person. Born on... I commit my answer. Wow! Achha. Sports person! 15! अभी झज्जर से हो गया ना 3 दिन पहले जैसे बड़ा कि नहीं वहाँ पे मेरा वाले भाई है उससे बात कर रहा था कि तू क्या मिला है इनसे कि भी झज्जर में हो स्पेलिंग चलेगा आगे पीछे हाँ लाइक फिजी में फुजी दे दिया मैंने तो मैं क्या बोलूँ पता नहीं आई होप यही हो ओ माय गॉड नाउ लेट्स सी दोनों ने कमिट कर दिया फॉर 15 ओके इफ दे बोथ आर राइट दे विल गो टू रीच 80 एंड ही विल रीच 95 Let's see the next clue. A pistol malfunction had denied X a shot at medal at the Tokyo 2020 Olympics. Oh, pistol? You, I just wrote open. Oh! I don't trust him now. Even I judge also I don't know. You should not trust me. I'm just acting. Clue 3. X became the first athlete from independent India to win 2 medals at the same edition of the Olympics and both are dancing because... Listen to you, the trivia that your wife gives you. Because the answer is Manu Bhaskar. Swat ne Manu Bhaskar... Nein, Mohit ne Manu Bhaskar likha hai. Swat, your spelling is perfectly fine. Thanks. So, ab isko nahi milega kyunki Bhaskar to hai nahi. Phir tumhara Fiji card de rahe, Swat. Shaya, both of you. Chalo, tum jeet gaye plus 25-25 to both. Because they take 10 points. So, Swat, you are at 80. Mohit, you are at 95. Oh my God. दोनों जीत जाएंगे फिर ये वाला फिर से. मैं पता नहीं क्यों चाहती जैसे तुम्हारे next में negative हो जाए. Just want to play this game more. Oh my God. Too fast हो गया. Manu Bhaskar, this is independent India इसलिए बोला small trivia because the first person who got an Olympic medal for India individual वाला was Norman Pitcher. I hope नाम तो नाम सही कर रही हूँ मैं वो इंडिपेंडेंट प्री वाला है अच्छा तो दिस इज दैट्स व्हाई एंड व्हाट अ फीट मैन आई थिंक तीसरा भी जीत ही जाते हैं वो बट आई एम सो इम्प्रेस्ड तीसरा नहीं जीती एक और मिला था बट वेरी वेरी इंस्पायरिंग तीसरा भी जीत ही जाती बस बस हमारे मिलन सपोर्टर्स हो गए बस हुए नहीं बट मुझे ये स्टोरी बहुत इंस्पायरिंग लगी थी कि उन्होंने बहुत गेम्स नेशनल लेवल पे पहले खेले स्कूल के समय रैंडमली ट्राइड
शूटिंग एंड हर फादर वाज वेरी सपोर्टिव शी सेड कि मुझे अच्छे लगे गेट मी अ गन एंड आई थिंक इट बैक देन इट कॉस्टेड अ लाख और समथिंग एक्सपेंसिव था बट फादर जी ने सपोर्ट करा एंड मोरल ऑफ द स्टोरी पेरेंट्स सपोर्ट योर चाइल्ड्स ड्रीम हाउ रैंडम आई मीन तब कितना रैंडम साउंड कर रहा है क्या चाहिए इसको गन बंदूक जर में बंदूक डैड गॉट इट टू ओलंपिक मेडल पर हां अरे मैंने एक मूवी देखी थी बहुत ऐसी इंस्पिरेशनल स्टोरी थी वो भी कोई रियल एथलीट के ऊपर शायद बेस्ड है मूवी का नाम बड़ा फनी है बट इट्स ब्यूटीफुल मूवी मजा आएगी सांड की आंख वो बुलसाई का हिंदी वर्जन है सांड की आंख बट इट्स ओके गाइस से 80 एंड 95 एंड आई थिंक इफ यू बोथ टेक अ वाइजर बेट स्टेक तो तुम दोनों ही जीत सकते हो एवर रीचेस 100 विल विन सो जिसके ज्यादा वो जीतेगा ना नो विफ तुम अपनी स्ट्रेटजी बनाते रहो नाउ इट्स टाइम फॉर ऑडियंस ऑडियंस क्वेश्चन brand audience the question for you is on brand let them har baar na mere video mein khushu karte rehte hain anyway first clue the company's name xyz is Achha, actually audience ko is question hai tabhi to baat kar rahe hain ha to kya kar rahe hain laga ki brand hai to main to decide kar rahi thi to iske sath kya decide kar rahi hai hum isliye baat kar rahe hain ki audience baat kar rahi hai cheating karke answer dene wale the agar nahi ki kitna stake kare isko collaboration bolte hain cheating nahi bolte hain मैं जॉइंट वेंचर अग्रीमेंट बिटवीन एक्स एग्जिबिटर्स प्राइवेट लिमिटेड एंड वाई जेड लिमिटेड ऑफ ऑस्ट्रेलिया इन 1995 विद 60-40 रेशियो थोड़ा सुनने में कॉम्प्लेक्स लग रहा है बट देन दिस इज एक्स वाई जी एक्स कोई इधर इंडिया में कोई थी कोई कंपनी एंटिटी एंड वाई जेड इज अ कंपनी फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया क्लू टू अपार्ट फ्रॉम इट्स कोर बिजनेस 30% ऑफ इट्स रेवेन्यू कम्स फ्रॉम द सेल ऑफ फूड एंड बेवरेजेस इन फैक्ट इन FY23 इट्स F&B रेवेन्यू एक्सीडेड द ऑपरेशनल रेवेन्यू ऑफ पिज्जा हट इवन दो दिस इज नॉट देयर कोर बिजनेस सो दे डू समथिंग इन फूड एंड बेवरेजेस बट दैट्स नॉट देयर कोर बिजनेस But it gets them a lot of money and snatches a lot from us. Clue three, you think of watching movies, you think of this brand. What is this brand? XYZ. I'll see you in the comments. Your category next is company. Company. 80 and 95, I think you should just aim to reach 100 anyhow, both of you. Haan, dekh. अगर मैं पांचवा नंबर क्लू थ्री पे भी आंसर दूंगा 100 पहुंच जाऊंगा ना सो आई शुड नॉट टेक अनवांटेड रिस्क एज वी हैव लर्न्ड इन द प्रीवियस एपिसोड अवॉइडिंग लॉस आई विल नॉट टेक एनी रिस्क ओके आई विल स्टेक 15 पॉइंट्स 15 पॉइंट्स स्टेक बाय स्वैट नो स्टेक बाय मोहित हियर इज अ क्लू वन लेट्स गो दिस कंपनी स्टार्टेड ऑन जुलाई 1 1983 इनिशियली सोल्ड पायरेटेड बॉलीवुड सॉन्ग्स देयर फर्स्ट ओरिजिनल फिल्म साउंडट्रैक release was for Lallu Ram in 1984. Lallu Ram. Chalo, Lallu log. Oho. I will get for Clue 2. Okay. Clue 2 for 10 points. Here you go. It was formerly known as Super Cassettes Industries Private Limited. इसके तो कैसेट्स नहीं हैं सुपर कैसेट्स के बिकॉज इतने क्रूशियल हम उस पर आई जस्ट से जॉइन द क्लूज फर्स्ट एंड सेकेंड एंड यू कैन So clue 3 mein if you answer you get 100 and if I do not answer I am still at 95 and we have one more question to go. Which I really want I want to play more questions so that if you give right answer in clue 3 you will just be at minus 10 is 70 where you can still win yeah clue 3 but we are depending on ki Mohit correct answer will be I just don't know to fit nice okay clue 3 It is also the biggest YouTube channel of India with 272 million subscribers. शुरू से वही लिखा था। यही मैं बोली थी कि if you think of Bollywood songs
एंड कैसेट्स साउंडट्रैक यू गेट दिस नेम ओनली एंड द आंसर ऑफ कोर्स इज टी सीरीज आई हैव क्लियरली बीन ऑब्सेस्ड विद YouTube इन टुडेस क्विज मोहित यू गेट प्लस 5 एंड सैड यू गेट माइनस 10 70 एंड 100 ऐसे टच करके वापस आ गया नहीं वापस नहीं टच करके वहीं रह गया लेट मी डू व्हाट यू डू ये द परफेक्ट स्कोर ओह यस ना 105 ना ये इट्स 100 मोहित कांग्रेचुलेशंस ऑन योर फर्स्ट विन इन स्टेक्स एंड लैडर्स थैंक यू स्वैट So well played. You gave him a bad time, a very good fight. 70. You ended 70, which is a really good score. Yeah, lost at soy sauce, but I know. I can see people commenting that that question was bad, and that's why Swati lost. So I am sorry already. Okay. नहीं क्वेश्चन अगर सॉल्व ही नहीं कर पाते हम तो हम तेरे पे लड़ते हैं तो हम तेरे पे लड़ते हैं 272 मिलियन से याद आया कि हमारे भी 600 के हो चुके हैं पोल्स आर पार्ट नंबर्स बट थैंक यू सो मच वी रीच 6 लाख सब्सक्राइबर्स वी व्हेन वी स्टार्टेड वी डिड नॉट थिंक ऑफ दीज नंबर्स एट ऑल कि आप हम तीनों झकले लोगों को पता नहीं क्या आपको मजा आती है हमें क्विज गेम खेलते हुए बट थैंक यू सो मच फॉर ऑल द लव एंड दैट्स इट मोहित यू विन एंड ओके See more episodes of Snakes and Ladders. पिछले दो episodes, Alpha Beta Game Quizzing और lots of nice quiz games we've made. ये तो सर से निकला है, mostly मोहित के सर से. So please do watch all these games as well. And we'll see you in the next video.